इस सब के बीच में बड़ी खबर, यूक्रेन के कई इलाकों में एयर रेड सायरन। बड़ी खबर ब्रेक करे राहुल। रूस के सिर्फ ब्रेकिंग राहुल, रूस के क्रूज मिसाइलों से यूक्रेन पर हमले। Tu-95 Tu-160 से यूक्रेन पर हमला। रूस ने कैस्पियन सी से दागी क्रूज मिसाइलें। नाउ विद द विजुअल्स राहुल। नीप्रो, पोल्टोवा, लवीव में एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिव। यह बड़ी खबर है, हो सके तो 50-50 में रखिए इस वक्त की बड़ी खबर। यूक्रेन के कई इलाकों में एयर रेड सायरन। रूस के क्रूज मिसाइलों से यूक्रेन पर हमले। Tu-95 और Tu-160 से यूक्रेन पर हमला। एक और बड़ी खबर सीधा आई है, रूसी हमले के बाद बगैर बिजली के नीप्रो शहर। ब्रेक करें, सिर्फ ब्रेकिंग, सिर्फ जनरेटर के दम पर चल रहे हैं नीप्रो के अस्पताल। नीप्रो ने अपने लोगों से कहा पानी का स्टॉक जमा करें। नीप्रो के मेयर का सनसनीखेज दावा। ये दोनों ब्रेकिंग दिखाई है राहुल, सिर्फ दोनों ब्रेकिंग दिखाई है, सिर्फ दोनों ब्रेकिंग दिखाई है।